अस्सलाम वालेकुम, डॉक्टर काज़ी अंसर अली है। खांसी के साथ फिर एक नई रेमेडी होम्योपैथिक की। इसमें इस रेमेडी में सिम्पटम्स ये रहते हैं खांसी के कि आपको छाती में बड़ी गड़गड़ाहट के साथ खांसी होती है और जो आपके एक्सपेक्टोरेंट्स होते हैं, अखराजात, वो बड़े स्कैंटी किस्म के रहते हैं और बाहर नहीं आते। बड़ा उनको ज़ोर लगाकर गले तक लाना पड़ता है और फिर खांसी रहती है, आपको इरिटेशन रहती है। तो टेटलिंग कफ के साथ अगर आपको खांसी हो और नमोनिया हो जाए साथ में और साथ दाईं तरफ लेटने से सुकून हो, तो आपकी जो मेडिसिन रहेगी वो रहेगी एंटीमोनियम टार्टिकम या एंटीमोनियम टार्ट, एंटम टार्ट भी उसे कहते हैं। एंटम टार्ट को 30 पोटेंसी में अगर आप लेंगे तो आपकी जो छाती का सारा जमा हुआ रेशा है जो गले से बाहर नहीं आता वो बाहर आ जाएगा और खांसी भी आपकी ठीक हो जाएगी। इसकी पोटेंसी को 30 पोटेंसी को सुबह दोपहर शाम दीजिएगा तो काफ़ी आराम मिलेगा। इस वीडियो को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह।